पेंसिल के अंदर जो काला पदार्थ होता है उसका नाम क्या है? आपका आंसर है ग्रेफाइट। ऐसा कौन सा जीव है जो 3 साल तक सोता है? आपका आंसर है घोंघा। कौन सा जानवर है जो दूध और अंडे दोनों देता है? आपका आंसर है ऑस्ट्रेलिया में पाए जाने वाला प्लेटिपस।